बर्तमान बड़ खबर पाणीपाग को नहीं बड़ सूचना नुआ अपडेट तेज आज सृष्टि हे लघुचाप शक्तिशाली बार्ता पाग अनुकूल ओडिशा स्थलभाग छुईवा नहीं संभावना जानिबा डिटेल्स इनफॉरमेशन ता पूर्व वीडियो को लाइक करंतु जदि पारुछंती आपनकर सांग साथी मानको वीडियोटी को शेयर करनियंतु जदि फ्रेंड्स आपण माने हमर ई चैनल ले नुआ ही वीडियो देखुछोंते पूर्व केबे भी सब्सक्राइब करना तेज निहाती चैनल को सब्सक्राइब करे सहित पाखरे आसुवा बेल आइकन को बजाय रखतांतु तेज मालेसिया निकटवर्ती मालाकारे समुद्र पतन ठारू 5.8 किलोमीटर विस्तीर्ण अंचल में परिव्याप्त रही घूर्णिबल प्रभाव में आज दक्षिण अंडमान सागर एक लघुचाप सृष्टि हो परवर्ती 48 घंटे यह अधिक घनीभूत हो पश्चिम उत्तर पश्चिम दिग को अग्रसर हो दक्षिण पश्चिम बंगोपसागर अधिक घनीभूत हो अवपातर रूप नेब बोली भुवनेश्वर आंचलिक पाणीपाग केन्द्र पूर्वानुमान करिछि। अन्यपक्षे पाणीपाग विशेषज्ञ प्रोफेसर सुरेन्द्रनाथ पशुपालक कहते मलाका स्ट्रीट रे एक दुर्बल लघुचाप सृष्टि हो सारी तेज आज सकाल सुधा यह सुदृश लघुचाप परिणत होइछे 26 तारिख बेलू यह बार्तार रूप नहीं पारे यह शीघ्र घनीभूत हो उत्तर बा उत्तर उत्तर पश्चिम दिगरे गति कर 28 यह अधिक शक्तिशाली हो एक भीषण बात्यार रूप नेब और 29 कि 30 यह अति भीषण बात्यार परिणत होगा नहीं किसी मॉडल आकलन करते अति भीषण बात्यार परिणत होगापर यह दक्षिण पश्चिम और पश्चिम केन्द्र संलग्न बंगोपसागर को मुहाइब बात्या अधिक घनीभूत होवार यथेष्ट आशंका रही यार कारण दर्शाई प्रोफेसर पशुपालक कहते यह आर्द्र उप उष्म मंडल में अवस्थित होगा सहित शुष्क वायुर प्रभाव होना यह सहित उत्तर में गुरुचाप बलय रही बेले ऊर्ध्वगामी वायुर घर्षण कम रोचे एभली कारण मान बात्या को अधिक शक्तिशाली करने अनुकूल परिवेश सृष्टि करुचे अन्यपटे बात्याटी आंध्र किंबा ओडिशा मुहाइबार संभावना यार उत्तर में पश्चिम प्रशांत महासागर उत्तर पूर्व भारत दे म्यांमार पर्यंत एक शक्तिशाली गुरुचाप बलय रही यह बात्या को पश्चिम उत्तर पश्चिम दिग को ठेलिब तेणु दुई राज्य उपर अधिक प्रभाव आशंका कर निर्दिष्ट भाव जदिव स्थलभाग छुईबार समय और स्थान कहवा बर्तमान संभव नुहे मात्र संभाव्य बात्या जो स्थलभाग अत्यतम कले राज्य में वर्षा आशंका निश्चिंत रही एणु धान अमल सहित अन्य फसल सुरक्षा पाई आवश्यक व्यवस्था ग्रहण करने उपरे प्रोफेसर पशुपालक गुरुत्व देइछन्ते। पाणीपाग केन्द्र पक्षर जदिव वर्षा केबेठारु आरंभ हो ताहा कुहाଯାଇ ନାହିଁ हेले बात्या हेबा एक प्रकार सुनिश्चित हो सारी बेले ओडिशा स्थलभाग छुईबार आशंका को एड़ाई दिजाई नपारे बंगोपसागर सृष्टि होगा रही बात्याटी अधिक घनीभूत हो पारे यह बात्या सृष्टि होगापी सब प्रकार पाणीपाग स्थिति अनुकूल रही बेले यह शक्तिशाली करने परिस्थिति सुहाଉଛି तेणु संभाव्य बात्या द्वारा ओडिशा और आंध्र में अधिक प्रभाव आशंका कर 24-25 राज्य में वर्षा आरंभ हो 26 वर्षार परिमाण बढ़िबा नहीं संभावना रही।